Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, Junior 3. How are you, students? I hope you all are doing very well, inshallah. So today we will do some work in the copies. Let me explain you first how you will start your copies. Take the copy, leave 3 pages empty. आपने क्या करना है, अपनी इंग्लिश की कॉपीज़ लेनी है, उसके ऊपर नेम लिखना है, टाइटल पे अपना क्लास लिखनी है नीट करके, और उसके बाद 3 पेजेस आपने छोड़ देने हैं और 3rd पेज पे पॉइंटर आपने बना लेना है एंड ऑन दैट पॉइंटर यू विल राइट फर्स्ट टर्म। ये कर लेने के बाद पॉइंटर के बिल्कुल जो नेक्स्ट पेज होगा उसके ऊपर आपने प्यारा सा करके अपना जो फर्स्ट टॉपिक है उसका नेम लिखना है। द नेम इज़ द स्विंग। बहुत खूबसूरत करके आप लिखेंगे इसको, और आप चाहें तो इसको डेकोर भी कर सकते हैं, कलरिंग भी कर सकते हैं। द स्विंग यूनिट 1, ठीक है। और इसके बाद हम अपना काम स्टार्ट कर देंगे। सो येस्टरडे आई हैव एक्सप्लेन्ड यू द पोएम दैट वाज द स्विंग एंड सम वर्ड बैंक वर्ड्स वी डिस्कस्ड। थोड़े जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स होते हैं वो मैंने आपको डिस्कस किए थे आपके साथ। Today we are going to do the word meanings first, and I am sending you the clip of the word meanings. These word meanings the same way you will do on your copy page. First you will write unit number 1 and then the topic is the swing, and then you will write question number 1, write the meanings. दरमियान में लाइन लगानी है जैसे आप पहले भी हमेशा करते रहे हैं। Make a central line with 2 portions. In one you will write words and in the other you will write meanings. And the same way as in the picture you will do the word meanings and also you will learn them. पहले आप इसको करिएगा कॉपीज़ के अंदर, उसके बाद इसको साथ ही लर्न कर लीजिएगा, ठीक है, ताकि आपके लिए आसानी हो और बाद में आपको फिर लर्निंग करने में मुश्किल ना हो. This is the copy work that you will do today. And next is the dictation words. These 5 words first you will learn. इनको अच्छे से याद करना है, फिर याद करके मामा से कहना है कि आपको ये डिक्टेशन कॉपीज़ के अंदर लिखवाएं, ठीक है। इसी तरह से आप टॉपिक लिखेंगे, यूनिट नंबर 1 लिखेंगे। डेट डालना नहीं भूलना आपने, जब आप काम करेंगे उसकी डेट आपने लाजमी डालनी है। एंड देन क्वेश्चन यू विल राइट एंड लर्न डिक्टेशन वर्ड्स, या फिर आप सिंपली इसका टॉपिक दे दें डिक्टेशन वर्ड्स और नीचे आप ये 5 वर्ड्स याद करके लिखेंगे। मामा से कहेंगे या अपनी आपी से कहेंगे कि आपको लिखवा दें, तो यू विल राइट देम। और बिल्कुल ऑनेस्टली, वेरी वेरी ऑनेस्टली आपने देखना है कि आपकी मिस्टेक्स कहाँ पर हुई हैं और कितनी हुई हैं, तो उनकी करेक्शन कर लेनी है और उनको दोबारा से लर्न भी कर लेना है. ओके स्टूडेंट्स, so this is all for today's copy work and we will meet inshallah with the next video soon. Till then, take care and Allah Hafiz.